कप सिरफ कोलकाता लिंक राजधानी नकली कप सिरफ जबत घटन अहमदाबाद पर रही हिमाचल प्रदेश और कोलकाता लिंक एमएस फार्मा केयर इंडिया को 3टी सहर आसूला कप सिरफ एमएस फार्मा उपर चढ़ाऊ कर यार मुख्य प्रवीण दास क्यों आड़े फेरार हो जाती धरने विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ जारी रही प्रवीण विरुद्ध में बढ़ुची अभियोगर फर्द 3 वर्ष है जीएसटी फांकी नहीं पुलिस पाखे सूचना रही फार्मा कंपनी लाइसेंस रद्द पर प्रयास आरंभ होपटे आज लैब्रु आसब कप सिरफ सैंपल टेस्ट रिपोर्ट ओडिशा को किए आणुला कौन यार व्यवहार होता ए सबूर गूढ़ रहस्य जानापी राज्य बाहर को जापे कमिशनरेट पुलिस।